गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह जी दे शब्द रूप गुणा नू सांझ करके अपने हिरदे विच बसाण लई ऑनलाइन देशां विदेशां विच जुड़ बैठे सिंगो फतेह बुलाओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। जिवें उन्हें भाई जीपाल सिंह जी तुहानू दस रहे सन कि अपने लगातार कुछ वरियां तो बाबा कबीर जी की बाणी की लड़ी चल रही है जिहड़ी हुण इस वेले कबीर जी दे श्लोकां विच तुहाडे नाल सांझा। अज दा श्लोक है कबीर धरती अर आकाश में कबीर धरती अर आकाश में दोए तू बरी आबद दोए तू बरी आबद खट दर्शन से परे खट दर्शन से परे और चौरासी सिद्ध बड़े संखेप विच बाबा कबीर जी ने जीवन दी सिर्फ साढ़े जीवन दी नहीं हर एक ढंग नाल अपने जीवन विच्चों इस प्रॉब्लम नू मनफी करन लई जेड़े जेड़े जिस जिस तरह उपराले हो रहे हन ते हो रहे सन उनका जिक्र कीता है। कहिंदे ने हे धरती तो आकाश तक सारे जगत नू अपने प्रभाव हेठ रखन वाली हे दुई परम दुबदा रूप माया तू बड़ी अबद्ध है। क्योंकि शब्दावली भी समझनी है बद करन कहने कहिंदे किसे नू मारना खत्म करना बद कर दिता इत्थे लफज ने अबद्ध है तू मारी नहीं जा सकती बड़ी प्रॉब्लम बनी हुई है। मैं माया अपने हिरदे विच्चों मनफी करना चाहना कढ़ना चाहना मारना चाहना पर ये मरदी नहीं तू बड़ी अबद्ध है। कबीर धरती और आकाश में दोए तू बड़ी अबद्ध खत्म होने वाली नहीं सिर्फ मैनू ही फिक्र नहीं मैं जदों देखना खट दर्शन सहसे परे छे दर्शन वाले जोगी सन्यासी सिद्ध नाथ सारे फिक्र विच ने चिंता विच ने खट दर्शन सहसे परे और चौरासी सिद्ध सारे घर बार छड के जंगलों में भी गए इसे ख्याल नाल के किसे तरह माया साडे दिमाग विच्चों साडे हिरदे विच्चों निकल जाए पर तू ऐसा अपना घर बना बैठी है संसार विच ते ओ भी फिकर चिंता विच ही भटक रहा है। कहंदे ने कि तू मरदी नहीं तू इस जीवन नू अगवाई देने वाले मन अते मत नू भी अप अते शक्तिशाली काम क्रोध अहंकार गाखड़ों नू भी अपना साथी बनाया होया है। इस सारा कुछ मैनू वाकफियत
ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਖਦੇ ਨੇ ਪੰਚ ਭੂਤ ਜਣੇ ਇੱਕ ਮਾਏ ਉਤ ਪੁੱਜ ਖੇਲ ਕਰ ਜਗਤ ਵਿਆਏ। ਇਸਨੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਕਾਫਿਰ ਨਾਲ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਮਰਦੀ ਨਹੀਂ, ਬੜੀ ਅਬੱਧ ਹੈ। ਮਾਇਆ ਮੂਈ ਨਾ ਮਨ ਮੁਆ ਸਰ ਲਹਿਰੀ ਮੈਂ ਮਤ। ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲਈ ਖੱਟ ਦਰਸ਼ਨ ਸਹਿਸੇ ਪਰੇ, ਦੂਜੀ ਮਾਇਆ ਜਗਤ ਚਿੱਤ ਵਾਸ। ਉਹ ਦੁਬਧਾ ਰੂਪ ਮਾਇਆ ਜਗਤ ਦੇ ਚਿੱਤ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਘਰ ਬਣਾ ਬੈਠੀ। ਗੁੜ ਮਿੱਠਾ ਮਾਇਆ ਪਸਰਿਆ, ਮਨਮੁੱਖ ਲੰਗ ਮਾਖੀ ਪਚੇ ਪਚਾਏ। ਮਾਨੋ ਆਪਣੇ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਭੋਗਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਗੁੜ ਬਣਾ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਐਸਾ ਪਸਾਰਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੱਖੀ ਵਾਂਗੂ ਉਸ ਗੁੜ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਗੁੜ ਮਿੱਠਾ ਮਾਇਆ ਪਸਰਿਆ, ਮਨਮੁੱਖ ਲੱਗ ਮਾਖੀ ਪਚੇ ਪਚਾਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਇਆ ਜਾਲ ਪਸਾਰਿਆ, ਭੀਤਰ ਚੋਗ ਬਣਾਏ, ਤਿਸ਼ਨਾ ਪੰਖੀ ਫਾਸਿਆ, ਨਿਕਸ ਨਾ ਪਾਏ ਮਾਏ। ਉਹਨੇ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਜਾਲ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦਾ, ਭੋਗਾਂ ਦਾ, ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦਾ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਫੈਲਾ ਛੱਡਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਰੂਪ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਪੰਖੀ ਮਨੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਗਿਆ ਹੈ, ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪਿਆ। ਮਾਇਆ ਭੂਲੇ ਸਿੱਧ ਫਿਰੇ, ਸਮਾਧ ਨਾ ਲੱਗਾ ਸਭਾਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਸਿੱਧਨਾਥ ਜੋਗੀ ਵੀ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਪੁੱਠੇ ਲਟਕ ਕੇ ਤਪ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਧੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਇਆ ਉੱਥੇ ਵੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਛੱਡ ਰਹੀ ਸੀ। ਤਿੰਨੇ ਲੋਕ ਤਿੰਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਤ ਹੈ, ਤਿੰਨੇ ਲੋਕ ਵਿਆਪਤ ਹੈ, ਅਧਿਕ ਰਹੀ ਲਪਟਾਏ। ਬਿਨ ਗੁਰ ਮੁਕਤ ਨਾ ਪਾਈਐ ਨਾ ਦੁਬਧਾ ਮਾਇਆ ਜਾਏ। ਇਹ ਦੁਬਧਾ ਰੂਪ ਮਾਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਾ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਵਿਹੂਣੇ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਪੱਲਾ ਫੜੇ ਬਿਨਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਹੀ ਸਾਧਨਾ ਰਾਹੀਂ, ਜਪ ਤਪ ਸੰਜਮਾ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮਾਇਆ ਕੋਲੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ। ਬਿਨ ਗੁਰ ਮੁਕਤ ਨਾ ਪਾਈਐ ਨਾ ਦੁਬਧਾ ਮਾਇਆ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਛਾਣ ਤੇ ਸਹੀ ਮਾਇਆ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਦੌਲਤ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕੋਈ ਚੌਗਿਰਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਤੂੰ ਕਿਸ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ ਨੂੰ ਤਸੱਵਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਇਆ ਕਿਸ ਨੂੰ ਆਖੀ ਹੈ? ਪਤਾ ਤਾਂ ਹੋਵੇ ਤੈਨੂੰ ਮਾਇਆ ਕਿਸ ਨੂੰ ਆਖੀਏ, ਕਿਆ ਮਾਇਆ ਕਰਮ ਕਮਾਏ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਮਕਸਦ ਸਿਰਫ ਇਹ ਆਇਆ ਉਹ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨਾਲੋਂ ਦੂਰ ਕਰਨਾ। ਇਹ ਮਾਇਆ ਜਿੱਤ ਹਰ ਵਿਸਰੈ, ਮੋਹ ਉਪਜੈ ਭਾਓ ਦੂਜਾ ਲਾਇਆ। ਉਹ ਮੋਹ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਉਹਦਾ ਮਕਸਦ ਇੱਕੋ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੋਹ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵਿਸਾਰ ਦੇਵੇ। ਇਹ ਮਾਇਆ ਜਿੱਤ ਹਰ ਵਿਸਰੈ, ਮੋਹ ਉਪਜੈ ਭਾਓ ਦੂਜਾ ਲਾਇਆ। ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਇਹ ਜੀਵ ਬੱਧ ਹੈ, ਹਉਮੈ ਕਰਮ ਕਮਾਏ। ਕਿਆ ਮਾਇਆ ਕਰਮ ਕਮਾਏ? ਇਸਦਾ ਸੁਭਾਅ ਆਦਿਤ ਕੀ ਹੈ? ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਤਾ ਕਰੋ ਕਰੋ ਸੋ ਪੱਕਣ ਨਾ ਦੇਈ। ਮੈਨੂੰ ਦੁਬਧਾ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਰੱਖਦੀ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੁਬਧਾ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੀ ਹੈ। ਵਿਸ਼ਵਾਸਹੀਨ ਹੋ ਕੇ ਜੀਵਨ ਵਿਅਰਥ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਸੀਲ ਸੰਜਮ ਕੈ ਨਿਕਟ ਖਲੋਈ,
वेस करे, बहु रूप दिखावे। ये माया अनेकां वेस कर दी है, अनेकां रूपों विच मैनू ग्रस दी। माया ग्रसिया मनुख भी दुनिया नू भरमाउण लई बहुत रूप बदलता है, बड़े भेख बनाउंदा है। ये सारा कुछ माया दी ही तस्वीर है। सतगुरु कहिंदे ने ग्रह बसण ना देई, वख वख परमावे मैन टिकाओ विच रहन ही नहीं देंदी। जय बैसों तै नाले बैसे। ईवन जे मैं धर्म स्थान ते सत्संग विच जाना, उत्थे भी ए एनी सबल है, बरवान है कि इनू कोई रोक नहीं सकता, उत्थे भी पहुंच जांदी। जय बैसों तै नाले बैसे, सगल भवन में सबल प्रवेश है। हर थां ते ए बल नाल अपनी ताकत नाल पहुंच जांदी है। भाई गुरदास जी ने एक थां ते एक लाइन विच बड़ी खूबसूरत गल आखी। कह लगे माया डर डरपत हार गुरुद्वारे जावे। कहे माया दे डर तो डरदा डरदा इहदे कोलों छुटकारा पाउण लई भी कोई कोई चंगी सिक्ख्या लैण लई गुरुद्वारे आवे। ते जे उत्थे भी डंग चलदी होवे, जे उत्थे भी आपस विच टकराओ होवे, उत्थे भी एक दूजे निंदा चुगली होवे, ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਾਇਆ ਡਰ ਡਰਪਤ ਹਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਜੋ ਵਿਆਪੇ ਮਾਇਆ ਕਹਾਂ ਠਹਿਰਾਈ ਹੈ। ਇਹਨ ਮਾਇਆ ਜਗਦੀਸ਼ ਗੁਸਾਈ ਤੁਮਰੇ ਚਰਨ ਵਿਸਾਰੇ। ਮਕਸਦ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨਾਲੋਂ ਤੋੜਨਾ, ਤੈਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਲੋਂ ਤੋੜਨਾ। ਹੈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਖਿਆਲ ਕਰੀ, ਜੋ ਕੁਛ ਤੈਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਤੂੰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਅਣਦੇਖਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਗੁਰੂ ਹੈ, ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੈਨੂੰ ਦਿਸਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੂੰ ਉਸ ਦਿਸਣ ਵਾਲੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵਿਸਾਰ ਬੈਠਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਰੱਬ ਸਮਝਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਆਪਣੀ ਰਸਨਾ ਤੋਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਰੀਰ ਸਭ ਮੂਲ ਹੈ ਮਾਇਆ। ਜਿੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਦਿਸਦਾ ਸੰਸਾਰ ਕੁਦਰਤ ਹੈ, ਸਭ ਦੇ ਮੂਲ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਇਹ ਮਾਇਆ ਦੀ ਉਤਪਤੀ ਹੈ। ਕਰਤੇ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਭ ਕੁਝ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਦੀ, ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਰਤੇ ਨੇ ਦੂਜੀ ਕੁਦਰਤ ਸਾਜਣ ਲਈ, ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਟੂਲ ਰੂਪ ਵਿੱਚ, ਮਟੀਰੀਅਲ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਇਆ ਹੀ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਇਹ ਸਰੀਰ ਮਾਇਆ ਕਾ ਪੁਤਲਾ, ਵਿੱਚ ਹੋਵੇਂ ਦੁਸ਼ਟੀ ਪਾਈ, ਜੈਸੀ ਅਗਨ ਉਧਰ ਮੈਂ ਤੈਸੀ ਬਾਹਰ ਮਾਇਆ, ਮਾਇਆ ਅਗਨ ਸਭ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਪ੍ਰਣਾਲੀ। ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਰਤੇ ਖੇਲ ਰਚਾਇਆ, ਉਹ ਕਰਤਾ ਹੋਰ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਖੇਲ ਰਚਿਆ ਹੈ, ਤੇ ਖੇਲ ਰਚਣ ਲਈ ਉਸਨੂੰ ਮਾਇਆ ਦੀ ਉਤਪਤੀ ਕਰਨੀ ਪਈ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਪਰ ਤੈਨੂੰ ਨਾਲ ਇਸ ਇਮਤਿਹਾਨ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਮਾਇਆ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੁਬਦਾ ਵਿੱਚੋਂ ਤੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣਾ ਪਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਹਰ ਗੱਲ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਏਕਮ ਏਕ ਹੈ ਆਪ ਉਪਾਇਆ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਹੈ। ਉਸ ਮਾਲਕ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਆਪ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਆਪੀ ਨੇ ਆਪ ਸਾਜਿਓ, ਏਕਮ ਏਕ ਹੈ ਆਪ ਉਪਾਇਆ। ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦੁਬਲਾ ਦੂਜਾ ਤ੍ਰਿਭ ਦਬਾਇਆ, ਫਿਰ ਉਸਨੇ ਦੁਬਦਾ ਰੂਪ ਜਿਹੜੀ ਮਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ। ਚੌਥੀ ਪੌੜੀ ਗੁਰਮੁਖ ਉੱਚੀ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਕਮਾਵਣੇ ਆ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਅੰਦਰ ਹੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸ਼ਬਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ ਨੇ ਕਿ ਰਜੋ ਗੁਣੀ ਤਮੋ ਗੁਣੀ ਸਤੋ ਗੁਣੀ, ਜਿੰਨੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜੀਵ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਮੂਲ ਤੋਂ, ਮਾਇਆ ਦੇ ਰੂਪ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਇਸ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਉੱਠਣਾ ਪਏਗਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਜਗੁਣ ਤਮ ਗੁਣ ਸਤਗੁਣ ਕਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਸਭ ਮਾਇਆ ਹੈ। ਮਾਇਆ ਦਾ ਰੂਪ ਵੀ ਤਾਂ ਸਬਲ ਸਮਝਣਾ ਨਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਰਜਗੁਣ ਤਮ ਗੁਣ ਸਤਗੁਣ ਕਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਸਭ ਮਾਇਆ। ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਚੌਥੇ ਪਦ ਕੋ ਜੋੜ ਨਰ ਚੀਨੇ, ਤਿੰਨੀ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਗੁਣਾਂ ਤੂੰ ਉੱਚੋ ਉੱਚਾ ਉੱਠੇ, ਮਾਇਆ ਨਾਮ ਗਰਭ ਜੋਨਕਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ,
माया नाम गर्भ जून का एक गुरबाणी का फैसला है। त्रैगुण माया वेख भूले ज्यो देख दीपक पतंग पचाया। इनका रूप बड़ा खूबसूरत है, तू इत्थे भुल जाना है। एक दृष्टांत दिंदे ने सतगुरु बाणी विच, कहन लगे त्रैगुण माया वेख भूले किवें ज्यो देख दीपक पतंग पचाया। दीपक दी अगन रूप चका चौंध, दीपक रोज चमक दमक के चमक दमक नाल पतंगे दे सामने आउंदा। गुरबाणी दा ख्याल एग्जाम्पल केड़ी खूबसूरत है, कहंदे ने दीपक रोज चमक दमक नाल पतंगे दे सामने आउंदा है, ते कहंदा है देख मेरे कोल रोशनी है, मैं सब नूं राह दिखावांगा। बस पतंगा उसकी रोशनी चमक दमक देख के रीत जाता है। उसके अंदर बैठी माया रूप अगन नहीं पछाण सकता कि जैसी अगन उधर मैं तैसी बाहर माया। सतगुरु बाणी विच कहिंदे ने उसके अंदर बैठी माया रूप अगन नूं नहीं पछाण सकता, अते उसकी छोह नाल जल जाता है, जीवन बर्बाद कर लैंदा है। सतगुरु कहने त्रैगुण माया वेख भूले ज्यों देख दीपक पतंग पचाया। सतगुरु कहते ने कैसे मन तरेगा रे संसार सागर विखे को बना। इन्हें तेरे सामने दो तीन चीजा ऐसा पैदा रूप कर दतिया ने जिड़िया एग्जाम्पल बनी हुई। कहते ने कैसे मन तरेगा रे संसार विखे को बना, झूठी माया देख के भूला रे मना। है कह लगे तू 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 तो इस झूठ पछाण ही नहीं सकया, संसार नू ही निरंकार समझी बैठा है। संसार माया मोह मीठा अंत भरम चुकाया, अखीर ते तेरा भरम मिटिया भी चुक भी गया तां की फायदा होगा, जीवन बर्बाद होए। झूठी माया देख के भूला रे मन है। उनके विच दो फिर एग्जाम्पल दित्तियां ने, कहंदे ने कैसे मन तरेंगा रे संसार सागर विखे को बना। सागर ते जहरीला बन जंगल, संसार सागर बिखे को बना, झूठी माया देख के भूला रे मना। हे मन झूठी खूब झूठ दी खूबसूरती रूप माया दे छल ने तेरे सामने सागर अते बन बना दिते ने जंगल। सतगुरु बाणी विच कहंदे ने माई माया छल त्रिण की अगन मेघ की छाया, गोविंद भजन बिन हड़का जल। जल सागर दियां लहरां लोग जाके देखते ने समुद्रां दे कंडे ते किन्नी किन्नी पैर पैर देखते रहिंदे ने, बड़ियां चंगियां लगदियां ने खूबसूरत लगदियां ने, पर जालम हुंदियां ने। जिहड़ा डुबदा है वह भी लहरां नाल डुबदा है, लहरां इन्नियां लपेट विच जिहड़ा उहनां लहरां दी लपेट विच आ जाए वह जीवन खत्म हो जाता है। ते फिर कहने जिहड़ा जहर रूप जंगल है वह की है, बन विच हरियावल सोहनी लगती है, बड़ी चंगा लगता है जंगल हरा भरा, पर उत्थे बेपछाण जहरीलियां बूटियां भी होंदियां हन जिन्हां दी छोह भी घातक होंदी है। एक बूटी का नाम ही बिछ बूटी है, मैं बचपन में देहरादून हुंदिया उस बूटी की छोह की पीड़ा आप हंडाई है। जिहड़ा जिंदे नाल भी छोह जाए कई घंटे तक कई पहरा तक वह बेचारा परेशान हाय हाय करता रहता है, नहीं दर्द होंगी मैनू बचपन में मैं आप हटाई है। तो एक गल ख्याल करो, सतगुरु कहते ने इस तरह इस माया ने झूठ रूप दिखावे विच ना भुली, संसार माया मोह मीठा अंत भरम चुकाया। इस संसार ते तब ही छूटो जो माया ने लपटावो। माया नाम गर्भ जोन का ते त्याज दर्शन पावो। हुण गुरु तीजे पातशाह गुरु अमरदास साहब ने आख्या भी मैं ये भी दसना चाहना भी ये माया मरदी नहीं, तू औखा परेशान है जंगलों में भटक रहा है, जप तप संयम कर रहे हैं, तेरे को माया नहीं मर रही, तू हर पल इस माया विच ग्रसया होया थां थां दर दर ते भटक रहा है, पर मैं तेनू दसना चाहना माया किवें मरदी, माया तो छुटकारा किवें हुंदा है। वो जिंदे जिस संसे विच
सिद्धनाथ जोगी भी पए हुए सन, उन्होंने गुरु अमरदास साहब समझाते ने ते कहंदे ने हो मैं माया मोहनी दूजे लगे जाए, ना ए मारी ना ए ना ए मारी ना मरै ना ए हट मकाए, दूहे नूं वेच भी कित्थे सकना, तैनूं चंगी लगदी तू छड़दा ही नहीं, ना ए मारी ना मरै ना ए हट मकाए। है कहन लगे जी फिर की करा, कहन लगे गुर कै शब्द पर जाली है ता ए विचों जाए। इनू कढ़न वास्ते गुरु शब्द का ही मारू हथियार वरतना पाएगा, गुरु कै शब्द पर जालीए ता ए विचों जाए, तन मन होवे उजला नाम वसै मने आए, नानक माया का मारन शब्द है। देखो किन्ना स्पष्ट है सतगुरु, ये भी उपरे कह रहे ने तू अबाध है दुनिया ता, ये बाबा कबीर जी का ये विचार जेड़ा है उनका जवाब है बाबा गुरु अमरदास पातशाह जी। बाबा कबीर आख रहे ने कि तू अबाध है, धरती अरा आकाश में दोए तू बरी अबाध, तू मरदे नहीं। 84 सिद्ध गोरखनाथ भी संसार विच ने ते इत्थे गुरु अमरदास पातशाह जी जवाब दे रहे ने, कहते नानक माया का मारन शब्द है, गुरमुख पाया जाए। इथों तक सतगुरु ने दूसरे शब्द विच भी आख्या, कहन लगे मारू मारन जो गए मार न सकै गवार, वो गवार साबित होए मूर्ख साबित होए, जेडे मारन लई तुरता पाए जंगलां विच भटके पुठे लटके धूणियां तापियां पर मार न सके, मारू मारन जो गए मार न सकै गवार। जी किवें करिए, कहन लगे नानक जे ए मारी है गुर शब्दी विचार। गुरबाणी अंदर कोई ऐसी चीज नहीं जिहड़ी सानू जीवन दे रस्ते ना दिखांदी होए, बाहरों कुछ ढूंढण दी लोड़ ही नहीं। सतगुरु तां बाणी अंदर जीवन दे हर मोड़ ते रोशनी लैके तुहानू समझाण लई राह सानू दिखाण लई सामने खड़े ने। कहिंदे ने मारू मारन जो गए मार ना सकै गवार, नानक जे ए मारी है गुर शब्दी विचार। जे इनू मारना ही तां तैनू गुरु शब्द दी विचार नाल जुड़ना पवेगा। एक बाणी एक गुर इको शब्द विचार नू अपने जीवन दा सहारा, इहदे ते अपना जीवन दरबदार करना पवेगा। प्रभु दी पछाण लई पहला इस संसार सागर दीआं माया रूप लहरां, इस तरह जंग इसे तरह जंगल दी जहरीली हरियावल नू भी पछाणना पवेगा। बस इसे संसे फिक्र विच सिद्ध जंगलां विच भटक रहे सन ते बाबा कबीर जी ने आख्या, कहन लगे कबीर धरती अर आकाश में दोए तू बरी अबध, खट दर्शन सह से परे और 84 सिद्ध इस गल दा हल गुरु अमरदास पातशाह जी ने बख्श दिता है। साढ़े सामने बाबा कबीर जी दे मन दे विचार भी ने ते गुरु अमरदास पातशाह जी का फैसला भी है। सतगुरु सानू सवत देवे इन्हां शब्दां नाल खिमां दे जा चुका। फतेह बुलाओ, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।